ये आदमी अपने सामान को लेकर जा रहा था, तभी एक चोर आता है और उसका सामान छीन लेता है। और वो आदमी उस चोर को बुलाया और ओ चोर अपने दोस्तों को बुला लिया। वो आदमी उस चोर को फिर बुलाया लेकिन कुछ नहीं बोला। फिर चोर सामान लेकर चला गया और सामान को देखता है तो उसमें बम था और बम फट गया।